किड्स, मैं हूँ स्टोरी आंटी। आज आपको जो स्टोरी सुनाऊंगी उसका नाम है लालची भालू। एक बहुत बड़ा सा दरख्त था और उसके इर्द गिर्द बहुत प्यारे फूल खिले हुए थे। उस दरख्त के ऊपर शहद की मक्खियों ने एक बड़ा सा छत्ता बना रखा था और वो सारा दिन उन फूलों के ऊपर से शहद चूसती और अपने घर में जमा करती रहती। सारा दिन बहुत मेहनत से पूरे जंगल में यहाँ वहाँ उड़ती रहती और बहुत सारा शहद जमा करके अपने घर में ले आती। कुछ उनके बच्चे खा लेते और इसी तरह उनका छत्ता बड़ा होता चला जा रहा था। इन्हीं दिनों में इस जंगल में एक भालू का बच्चा आ गया और वो किसी और जंगल से घूमता घूमता जब इस जंगल में पहुंचा तो क्या देखता है कि बड़े से पेड़ के नीचे बड़ा सा शहद का छत्ता लगा हुआ है। उस भालू का नाम था चिंटू भालू। चिंटू ने जब शहद का बड़ा सा छत्ता देखा तो खुशी से उछलने लगा और सोचने लगा कि ये तो मेरा फेवरेट शहद है, मैं तो इसे रोज खाऊंगा, मैं इसी जंगल में रहूंगा, मैं यहाँ से वापस भी नहीं जाऊंगा। चिंटू भालू ने आगे बढ़कर अपनी बोतल भरी शहद की और वहां से शहद ले गया। जब मक्खियां वापस आईं और उन्होंने देखा कि इनका शहद गायब हो गया है, उन्होंने इधर उधर देखा तो उन्हें दूर जाता हुआ एक भालू नजर आया। फौरन मक्खियां समझ गईं क्योंकि शहद तो भालू ही खाते हैं बहुत ज्यादा शौक से। तो बच्चों, फिर क्या था, भालू ने तो रोज का मामूल बना लिया। चिंटू रोज आता और रोजाना ही शहद ले आता वहां से। सारी मक्खियां बेहद परेशान थीं। उन्होंने आपस में मीटिंग करना शुरू कर दी। क्या किया जाए, क्या किया जाए, ये तो रोज ही हमारा शहद खा जाता है, कैसा लालची है ये, कैसे इससे हम बचें, हमारे बच्चे भी भूखे रह जाते हैं, सारा दिन हम जंगल से शहद ढूंढ ढूंढ कर लाते हैं हर फूल के ऊपर से, और ये बड़ी आसानी से आता है और हमारा शहद ले जाता है। चिंटू भालू की तो मौजें लगी हुई थी। उसको तो इतना मजेदार शहद अपने जंगल में भी नहीं मिला करता था। उसने तो यही रहने का फैसला कर लिया और जंगल में अपना एक घर भी बना लिया ताकि रोज इस घर से निकले और शहद खा ले जाकर। इन्हीं दिनों में उसी जंगल के नीचे एक बंदर आकर बैठा करता था। वो काफी दिनों से शहद की मक्खियों की परेशानी महसूस कर रहा था। वो कहने लगा, मक्खियों मक्खियों तुम क्यों परेशान हो आजकल, मैं रोज देख रहा हूँ। क्या करें, शहद हमारा चोरी होने लग गया है। अरे कैसे चोरी होने लग गया तुम्हारा शहद? भैया, एक नया भालू आया है जंगल में, वो हर रोज इधर आ जाता है और हमारा शहद ले जाता है। हमें तो समझ नहीं आ रही कि हम उससे कैसे जान छुड़ाएं। अरे तुम चिंटू भालू की बात कर रही हो? अरे वो तो मुझे भी बहुत बुरा लगता है, सारा दिन जंगल के जानवरों को परेशान करता रहता है। तो फिर हम क्या करें, आप ही हमें बताएं। मैं कुछ सोचता हूँ। अगले कुछ दिन तक बंदर भैया सोच में पड़े रहे। आखिर उन्हें एक तरकीब सूझी। उन्होंने मक्खियों को कहा कि सारी मक्खियां मिलकर एक प्लान बना लो और उस प्लान के मुताबिक फिर भालू को हम भगा देंगे। क्या प्लान है, हमें बताएं तो सही। अरे इतनी क्या जल्दी है, मैं अभी सब जाता हूँ। तो बंदर भैया ने उन्हें समझाया कि तुम सारी मिलकर
अपनी चिड़िया आपी को बुलाओ और चिड़िया से कहो कि खेतों में से मिर्चें तलाश करके लेकर आए। जब चिड़िया काफ़ी सारी मिर्चें तलाश करके ले आए तो चूहे को बुलाओ और चूहे को बोलो कि वो सारी मिर्चें कुतर दे। और वो जब चूहा सारी मिर्चें कुतर देगा तो तुम वो मिर्चें अपने शहद के छत्ते में मिला देना। चिंटू आएगा और वो शहद खाएगा और उसे मिर्चें लगेंगी और वो तड़पने लगेगा। जब कुछ दिनों तक इसी तरह उसे मिर्चों वाला शहद मिलेगा तो वो तुम्हें छोड़कर भाग जाएगा। ये तो बहुत अच्छी तरकीब है। हम अभी अपनी खाला चिड़िया को बुलाते हैं। तो शहद की मक्खियाँ गईं और अपनी खाला चिड़िया को बुला कर ले आईं। खाला खाला, हमें आपकी मदद की ज़रूरत है। हमें रोज़ाना चिंटू भालू बहुत तंग करने लग गया है। ये तो परेशानी की बात ही नहीं है, बोलो मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूँ। आप जंगल में जाके कुछ हरी और कुछ लाल मिर्चें ले आए। अच्छा, इतनी सी बात, लो मैं कल ही ले आकर आ जाऊंगी तुम्हारे दरख्त के नीचे। तो बच्चों, अगले दिन चिड़िया खाला कुछ मिर्चें तलाश करके ले आती है। अब शहद की मक्खियाँ जाती हैं चूहे भैया के पास। चूहे भैया के पास जाकर उन्हें अपनी परेशानी बताती हैं। चूहे भैया, कुछ मिर्चें हैं, हमारे घर आना और उसको कुतर देना ताकि हम अपने छत्ते में मिलाएं और चिंटू भालू से बचा लें अपने शहद को। मैं आ जाऊंगा, मैं तो हमेशा हर एक की मदद करता हूँ। ठीक है, तुम जाओ, मैं कल आता हूँ। सारी मक्खियाँ अपने छत्ते पे वापस चली जाती हैं। अगले दिन प्लान के मुताबिक चूहा आता है और सारी मिर्चें कुतर डालता है। जैसे ही मिर्चें कुतरी जाती हैं, शहद की मक्खियाँ उसे उठाकर अपने शहद के छत्ते में मिला देती हैं। अगले दिन जब चिंटू भागा भागा आता है, खुशी खुशी से झूमता झूमता आ रहा होता है। आज तो शहद खाऊंगा, मजा मजा करूंगा, आज तो सारा खा जाऊंगा। जैसे ही भालू आया, उसने शहद की बोतल भरी और अपने घर ले गया। घर जाकर उसने जैसे ही शहद खाया तो वो तो तड़पने ही लग गया। उसे बेहद मिर्चें महसूस हो रही थीं। वो भागा भागा पानी की तलाश में गया। उसने सोचा क्या पता उसकी बोतल गंदी हो, इसलिए मिर्चें लग गईं। उसने अगले दिन भी जाके बोतल भरी और जब शहद खाया तो इसी तरह उनमें बहुत शदीद मिर्चें थीं। उसने तो तौबा कर ली, उछलते उछलते तौबा करते करते ऐसा भागा कि अपने जंगल में जाके दम लिया। तो शहद की मक्खियाँ बहुत खुश हो गईं। भाग गया चिंटू भालू, भाग गया है। खाला चिड़िया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। चूहे भैया, आपका भी शुक्रिया। तो देखा बच्चों, सब ने मिलकर कैसे चिंटू भालू को भगाया। जल्द ही मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय।